सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ स्वागत है जी ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ YouTube चैनल ਤੇ। दोस्तों SSSB पंजाब ਵੱਲੋਂ क्लर्क लीगल क्लर्क कम डाटा एंट्री ऑपरेटर क्लर्क IT क्लर्क अकाउंट्स की भर्ती ਲਈ टाइपिंग टैसट कंडक्ट किया जा रहा है, जिस दे लिए ਜਿਹੜੇ एडमिट कार्ड ने वो जारी कर दिते गए हैं। एडमिट कार्ड तुसीं किवें डाउनलोड करने ने इसकी पूरी जानकारी तुहानूं अगे वीडियो विच मिलेगी। कृपा करके वीडियो नूं लास्ट तक जरूर देखियो। दोस्तों जेकर तुसीं साडे चैनल ते पहली बार विजिट किया है तो चैनल नूं सबसक्राइब करो, नाल ही बैल आइकन नूं हिट करो ताकि तुहानूं साडी लेटेस्ट वीडियोज़ की अपडेट मिलती रहे। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हाँ तो अपडेट बारे डिटेल में जानकारी हासिल करते हाँ। दोस्तों सब तो पहले तुसीं SSSB दी ऑफिशियल साइट पर जाना है। एडवरटाइजमेंट वाले लिंक पर जाके सब तो फर्स्ट लिंक है जिहड़ा उपर पिया होवेगा एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का, तुसीं इस लिंक पर क्लिक करना है। जो तुसीं लिंक पर क्लिक करोगे तुसीं जिहड़ा अपना एडमिट कार्ड है वो दो तरह डाउनलोड कर सकते हो। एक तुसीं एप्लीकेशन नंबर ते डेट ऑफ बर्थ राही सर्च कर सकते हो, एक तुसीं नेम फादर्स नेम ते डेट ऑफ बर्थ है जिहड़ा अपना एडमिट कार्ड है डाउनलोड कर सकते हो। सब तो पहला असीं एप्लीकेशन नंबर ते डेट ऑफ बर्थ नाल जिहड़ा एडमिट कार्ड डाउनलोड करांगे। ਵੱਖ-ਵੱਖ भर्तियां लई जिहड़ा टाइपिंग टैसट कंडक्ट किया जा रहा है। क्लर्क एडवरटाइजमेंट नंबर 15/2022, क्लर्क IT एडवरटाइजमेंट नंबर 15/2022, क्लर्क अकाउंट के लिए एडवरटाइजमेंट नंबर 15/2022, क्लर्क कम डाटा एंट्री ऑपरेटर की भर्ती के लिए एडवरटाइजमेंट नंबर 3/2022। अगली हैगी जी क्लर्क लीगल एडवरटाइजमेंट नंबर 2/2022। इन्हां 5 तरह दी पोस्टां जो टाइपिंग टैसट है वो कंडक्ट किया जा रहा है, जिस लिए जो एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं। इत्थे तुसीं अपना एप्लीकेशन नंबर फिल करना है। एप्लीकेशन नंबर फिल करने तो बाद तुसीं डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। फिल करने तो बाद कैप्चा फिल करना है। उस तो बाद तुसीं गैट एडमिट कार्ड पर क्लिक करना है। तुहाडा जिहड़ा एडमिट कार्ड स्क्रीन पर आ जाएगा, तुसीं उसनूं डाउनलोड करके प्रिंट आउट कढ़वा के नाल लैके जाना है। अगर तुहानूं आप एप्लीकेशन नंबर नहीं याद तो तुसीं सर्च विद नेम फादर नेम ते डेट ऑफ बर्थ राही सर्च कर सकते हो अपना एडमिट कार्ड। इस लिंक पर क्लिक करना है। उस तो बाद तुसीं अपना नेम फिल करना है। अपने नेम के फर्स्ट 3 लैटर तुसीं जिहड़े फिल करने ने। इस तरह ही तुसीं फादर्स नेम के फर्स्ट 3 लैटर्स फिल करने ने। फिर तुसीं डेट ऑफ बर्थ अपनी फिल करके कैप्चा फिल करना है। गैट एडमिट कार्ड पर क्लिक करोगे तुहाडा जिहड़ा एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरह तुसीं जिहड़ा एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। जिहड़े भी कैंडिडेट टाइपिंग टैसट देन जा रहे हैं उन्होंने ऑल द बेस्ट, उन्होंने जिहड़ा एग्जाम बहुत वधिया होवे। दोस्तों ये साडी अज दी अपडेट वीडियो चंगी लगी वीडियो लाइक शेयर जरूर करो, अपने दोस्तों नाल भी ये वीडियो जरूर शेयर करो। तो चलो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो विच नवीं जानकारी दे नाल। थैंक्स फॉर वॉचिंग।